हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अरविंद कुमार आज कफ कोल्ड रिलीवर के बारे में बात करना चाहता हूं। दोस्तों, सिरप ये खांसी जुकाम से निवारक सिरप है। यह दोस्तों आयुर्वेदिक सिरप है। जी हाँ, यह और दोस्तों ये 100 ml में बनाया गया यह आयुर्वेदिक सिरप है। बहुत ही महत्वपूर्ण और जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हो आयुर्वेदिक सिरप में दोस्तों या इसका रिस्पांस बताना चाहता हूँ और इसको कब पीना चाहिए, कब नहीं पीना चाहिए। इसकी सारी जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम देना चाहता हूँ। जैसे कि आप दोस्तों क्यों कप कोल्ड रिलैक्स और डोनेशन द्वारा बनाया गया है दोस्तों UR कंपनी में। तो जैसे आपको बताते हैं सिरप बताते गैस रिलीवर वो उसी कंपनी द्वारा है। ये बहुत ही लाभदायक रिलीवर मतलब हर्बल मतलब बहुत से जड़ी बूटियों द्वारा बनाया गया ये सिरप है। और इसको कब लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए इसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि आपको खांसी आ रही है, बहुत पुरानी खांसी आ रही है और कफ नहीं गिर रहा, सांस की समस्या रहती हो और बलगम नहीं आ रहा है, इसमें आपको डॉक्टर द्वारा ये कफ कोल्ड सिरप दिया जाएगा दोस्तों। और मैं इसके बारे में बात करना चाहता हूँ। यहाँ आपको मार्केट में 90 रुपये से 100 रुपये के बीच मिल जाएगा दोस्तों। और सबसे बड़ी बात ये है दोस्तों, ये आयुर्वेदिक है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। क्योंकि कभी कभी होता है ना कि कई अंग्रेज़ी सिरप पीने के बाद कोई दिक्कत हो जाती है, उल्टी होने लगती है, चक्कर आने लगते हैं या तो दाने निकल आते थे। इसमें ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, यह ओनली आयुर्वेदिक द्वारा। और मैं इसमें आपको यह बताना इसमें कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ मिलकर बनाया गया सिरप। जैसे कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, इसमें है वसा है 500 mg, बहरा है 200 mg, हरी कंदरा है 200 mg, आंवला है 200 mg, सौंठ है 80 mg और तुलसी इसमें 40 mg, आर्तिस 40 mg, लौंग ऑयल 5 mg, लेवर सिरप 2 mg, काली मिर्च 25 mg, यही पीपली है, हरिद्वार है, विशेष प्रकार की मिलाकर जड़ी बूटियों द्वारा बनाया गया है। और इसके मैं यूजेस के बारे में बात करूं, मान लीजिए कि इसको कैसे पीना है, तो इसके बारे में यूजेस के बारे में बात करूं दोस्तों। जैसे कि आप जानते हो कि इसको चाय आप पीते तो ज़रूर ही होगे, तो उसमें आपको जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ, ये ढक्कन है, ये ढक्कन में एक ढक्कन चाय में डाल के सुबह आपको नाश्ता के बाद पीना है और शाम को भी चाय के साथ, दोपहर में ऐसे गर्म पानी के साथ पी लीजिएगा दोस्तों। और ये दोस्तों हर जगह आपको सिरप नहीं मिलेगा, क्योंकि ये खुद का बनवाया ये प्रोडक्ट है दोस्तों। और इसके बारे में बात करूं, जैसे कि जानते हो इसको आप लोग 25 डिग्री सेल्सियस के तापमान में रखना चाहिए दोस्तों। और 1 से 2 चम्मच इसको सुबह दोपहर शाम पीना चाहिए। और इसी कंपनी मेरे पास गैस रिलीवर है, जो आपकी गैस ना ख़त्म होते तो उसको आप पीजिए, गैस बहुत ही लाता है। इसको कब कब नहीं पीनी, जैसे आपको कब नहीं पीनी, बच्चों हैं बच्चों के लिए तो आप दोस्तों इसमें चम्मच उसको भी गर्म पानी से आप पिला सकते हैं ड्रॉपर द्वारा, थोड़ा थोड़ा 3 टाइम देना पड़ता है। यह 100 ml में प्रोडक्ट मेरे पास है दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की जानकारी रखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है, जैसे कि आप लोग जानते हो, लोकीपुर हेल्थ वीडियो, और मेरे फेसबुक अरविंद कुमार दोस्तों हैं। प्लीज़ दोस्तों, जय हिंद जय भारत।